साउंड ऑफ वोवल ई। तो जब भी हम साउंड कराते हैं तो हमें इस चीज़ का ध्यान देना होता है। छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो बच्चों को अगर पिक्चर्स के थ्रू हम साउंड सिखाते हैं तो बच्चों को बहुत अच्छे से आ जाता है। तो छोटे छोटे बच्चों को हम पिक्चर्स के थ्रू बताइए। जैसे हेन, ये क्या है? हेन। जो अपने ई बोला है, हे ए बोला है, उसमें हम ई लगाते हैं। ये भी साथ में बताइए बच्चों को। पेन, ये क्या है? पेन। पिक्चर्स के थ्रू जब भी बताते हैं तो बच्चों को अच्छे से माइंड में क्लिक करता है कि ए बोल रहे हैं हम, तो ई का साउंड ए होता है। तो बच्चे कुछ भी वर्ड्स इजी पढ़ पाते हैं। जैसे टेन, जेट, नेट, बेड, लेग, बेल, व्हील। तो जब भी हम बच्चों को कराएं साउंड, कोई भी साउंड हो, चाहे वो ए हो या ई हो, तो बच्चों को पिक्चर्स के थ्रू सबसे पहले बताएं। उसके बाद ही हम साउंड पढ़ने के लिए, रीड करने के लिए उन्हें दे सकते हैं। तो अगर बच्चे ज़्यादा छोटे हैं, बच्चों को समझ नहीं आ रहा है, तो हम सेपरेट करके भी इन्हें पढ़ा सकते हैं। जैसे ज एट, जेट, प एन, पेन, न एट, नेट, ल एग, लेग। एक चीज़ और ध्यान में रखना चाहिए हमें, जैसे बच्चों को सारे लेटर्स समझ आने चाहिए, सारे लेटर्स पहचानने आने चाहिए। ये एन है, ये बी है, ये एल है, ये जे है। उसके बाद ही बच्चा रीड कर पाएगा। जैसे अदर वर्ड देखते हैं हम। हेन, पी, जेट, लेग, नेट, वेल, की, बेड। इस तरीके से हमने पिक्चर्स के थ्रू एक बार पढ़ा दिया। ये क्या है? पी, जो हम खाते हैं, जेट, लेग। इस तरीके से बच्चे बोलेंगे, और जब भी बोलेंगे तो उन्हें साउंड भी आएगा। जब हमने एक बार पिक्चर्स के थ्रू बता देते हैं, फिर हम उन्हें रीड करने के लिए वर्ड्स दे सकते हैं। जैसे ये एन, हेन, ट एन, टेन, म एन, मेन, प एन, पेन। इस तरीके से सेपरेट सेपरेट पढ़ाएं एक बार। उसके बाद हम साथ में पढ़ा सकते हैं। बेड, रेड, लेड, वेड, डेन, बेन, केन, जेन। एंड इस तरीके से एक्सरसाइज भी करा सकते हैं। सी द पिक्चर एंड क्लिक द करेक्ट वर्ड। ये क्या है? हेन है, ये लेग है, ये पेन है, ये वेल है, ये बेड है, ये जेट है। ऐसे कुछ वर्ड्स फिलअप्स करने के लिए दे सकते हैं। मिसिंग वर्ड दे दीजिए बच्चों को, बताइए इसमें कौन सा साउंड आ रहा है, ये क्या है, पहले पूछिए बच्चों से। पहचानना आना चाहिए बच्चों को। जैसे बच्चे बोलेंगे टेन, तो ए का साउंड है, तो क्या आएगा? हमने क्या रीड किया था? ई। बच्चे बोलेंगे ई, ए से क्या बनता है? ई। तो साथ में बच्चों को ये चीज़ भी बताइए कि ए से क्या बनता है? ई। आई से क्या बनता है? ई। तो ये बच्चे बोलेंगे टेन, तो ए का साउंड है तो टेन, ई लगेगा। डेन, तो ई का साउंड आ रहा है, ए का साउंड आ रहा है तो ई लगेगा। इस तरीके से छोटे छोटे वर्ड्स के थ्रू बच्चों को हम साउंड करा सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर ए एंड ई साउंड में डिफरेंस भी बताया है। काफ़ी सारे बच्चे या बड़े भी इसमें कंफ्यूज होते हैं। जैसे ए साउंड में हम मुंह का स्ट्रेच ज़्यादा करते हैं एंड ई साउंड में हम थोड़ा मुंह का कम स्ट्रेच करते हैं। जैसे एप्पल, बड़ा मुंह खोला हमने। जैसे इसको ले लीजिए नेट। तो ए एंड ई साउंड में अगर आपको डिफरेंस समझना है तो हमारे चैनल पर आकर आप देख सकते हैं। एंड ये वीडियो आपको अगर हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को शेयर करें एंड लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।